असी पंजाब सरकार नूं लांभा दित्ता, धमकी दित्ती। उन्होंने अज सानूं 10 बजे कहा भी आओ तुहाडे नाल गल करदे आ। हालांकि साड़ी कोई नीति नहीं सी, कोई साड़ी पहुँच नहीं सी भी उन्हां नाल गल करिए। असी उन्हां नूं कहा भी जे तां सानूं मीटिंग दऊगा CM, अनाउंस करूगा अज डेट, तां असी आवांगे। सो 19 तरीक की उन्होंने मीटिंग की डेट दी। उन्होंने सामने असी मंग पत्र एक रखांगे 4 तरीक तक। मैं गल कह रहा कि 2024 तो पहला पहला सारिया सरकारां ते पार्टियां दा वो हाल हुंदा जिहा जिहा गर्म लोहे का हुंदा। सो उस वेले साडे मोर्चे नूं उन्हां दे उत्ते एक तरह की सट मार के उन्हां नूं मनाउणा चाहीदा। मजदूरां दे जिहड़े हर पैदावार करदे ने उन्हां दा की मसले ने, उन्हां नूं किवें कुचलिया जा रहा, किवें उह वितकरां भरे जिंदगी जीउंदे ने। पढ़े लिखे लोग ने, वाइट कॉलर लोग ने, जिन्हां नूं हर महीने 50-60 हज़ार, 1-1.5 लाख, 2 लाख तनखाह मिलती है, उन्हां नूं कोई पता नहीं है वो लोग जीउंदे किवें ने। ट्वीट करके उन्होंने कहा भगवंत मान जी ने, उन्होंने अज भी असी नोट कराया भी बहुत गैर जिम्मेवाराना ते गैर किसान मजदूर उन्हां दा विरोधी ट्वीट सीगा, वो नहीं देना चाहिए। इहदा जवाब असी देता इत्थे भी लोग साढ़े तो दूर जा रहे ने कि लोग साढ़े नाल ने। कदे किसी नूं लगता सी भी मोदी साहब 3 कानून वापस कर लैणगे। साडी ताकत लोगों का सहयोग, इन्हें उन्होंने थुक के चट्टण लई मजबूर किया। आपां नहीं लगेगा भी खेती मंत्री जां भगवंत मान जी मन जाणगे। अंदोलन का सेक, ताकत, विशालता, हमदर्दियां वधदियां ने। उदों हर हाकम नूं चीज़ां मनण वास्ते मजबूर भी होना पैंदा। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ D5 ਚੈਨਲ ਪੰਜਾਬੀ। ਕ੍ਰਾਂਤੀਕਾਰੀ ਕਿਸਾਨ ਯੂਨੀਅਨ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨੇ, ਡਾਕਟਰ ਦਰਸ਼ਨਪਾਲ। ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਦਿੱਲੀ ਮੋਰਚੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ, ਕਿੰਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਐਕਟਿਵ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਰੋਲ ਨਿਭਾਇਆ ਅਤੇ ਹੁਣ ਵੀ ਇੱਥੇ ਆਏ ਨੇ ਇਸ ਮੋਰਚੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਅਤੇ ਮੋਹਾਲੀ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ। ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ। ਅੱਜ ਮੋਰਚਾ ਜਿਹੜਾ ਚੱਕ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ 26 ਤੋਂ 28 ਤੱਕ ਦਾ ਮੋਰਚਾ, 3 ਦਿਨ ਦਾ ਸੀਗਾ। ਆਗੂਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਅਸੀਂ ਕੱਲ੍ਹ ਪਰਸੋਂ, ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਅਲਰਟ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀਗਾ, ਇੱਕ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਤਰੀਕੇ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਚਿਤਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀਗਾ। ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ, ਇਹ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਟ੍ਰੇਲਰ ਸੀ। ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸੰਯੁਕਤ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚੇ ਨੂੰ ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹਦਾ ਨੈੱਟਵਰਕ ਬਣਾਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸੰਯੁਕਤ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਸੰਕਟ ਆਏ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਲ ਲਈ ਕੋਈ ਨਿਯਮ ਬਣਾਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਸੋਚਿਆ ਸੀ ਕਿ ਹੁਣ ਆਪਣੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸੀਨ 'ਤੇ ਲਿਆਂਦਾ ਜਾਵੇ। ਉਹ ਅਸੀਂ ਉਹਦੀ ਇੱਕ ਪ੍ਰੈਪਰੇਸ਼ਨ ਹੋਈ, ਪੂਰੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਸੂਬਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸੰਯੁਕਤ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚੇ ਦਾ ਨੈੱਟਵਰਕ ਬਣਿਆ। ਮੰਗਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਸੀ ਉਹਦੇ 'ਚ ਕਿਸਾਨ ਪੈਨਸ਼ਨ, ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਫਸਲਾਂ ਦਾ ਬੀਮਾ, ਸਾਰੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਕਰਜ਼ਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲੀਕ, ਇਹ ਮੰਗਾਂ ਨੂੰ ਹੋਰ ਐਡ ਕਰਕੇ ਤਾਂ ਜੋ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕਰਜ਼ਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲੀਕ, ਇਹ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦੇ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਸਾਡੇ ਮੋਰਚੇ 'ਚ ਆ ਜਾਣ, ਇਹ ਵਧਾ ਕੇ ਨੈੱਟਵਰਕ ਬਣਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸੱਦਾ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਵੀ 26, 27, 28 ਨੂੰ 3 ਦਿਨ ਦਾ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਹੁਣ 24 ਪ੍ਰਾਂਤਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਜ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੋਏ ਨੇ। ਨਾਲ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਦੇਖੋ, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵੀ ਦੇਖੋ ਕਿ 24 ਅਕਤੂਬਰ ਨੂੰ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਰਾਜਧਾਨੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤਾਲਕਟੋਰਾ ਸਟੇਡੀਅਮ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੱਡਾ ਇੱਕ ਇਕੱਠ ਹੋਇਆ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦੇ, ਟ੍ਰੇਡ ਯੂਨੀਅਨਾਂ, ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਦੇ ਟ੍ਰੇਡ ਯੂਨੀਅਨਾਂ ਅਤੇ ਕਿਸਾਨ ਯੂਨੀਅਨਾਂ ਦਾ ਸੰਯੁਕਤ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚਾ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਸੀ। ਸੋ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਚਾਰਟਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ, ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦਾ, ਕਰਮਚਾਰੀਆਂ ਦਾ, ਮਿਹਨਤਕਸ਼ ਲੋਕਾਂ ਦਾ, ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ, ਉਹ ਬਣ ਚੁੱਕਿਆ। ਅਸੀਂ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਉੱਧਰ ਨੂੰ ਵੱਧ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕੇਂਦਰ ਅਤੇ ਸੂਬਾ ਸਰਕਾਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲਗਾਤਾਰ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਘਰਾਣਿਆਂ ਦੇ, ਵੱਡੇ ਪੂੰਜੀਪਤੀਆਂ ਦੇ, ਵੱਡੇ ਲੈਂਡਲੋਰਡਸ ਦੇ ਪੱਖ 'ਚ ਨੀਤੀਆਂ ਬਣਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਵਹਾਓ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਰੋਕਿਆ ਜਾਵੇ ਅਤੇ ਮਜ਼ਦੂਰ, ਕਿਸਾਨ, ਮਿਹਨਤਕਸ਼ ਲੋਕ ਪੱਖੀ ਨੀਤੀਆਂ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਮਜਬੂਰ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਵੀ, ਟ੍ਰੇਡ ਯੂਨੀਅਨ ਵੀ ਸਹਿਮਤ ਨੇ। ਇਸ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਦੇਖਿਆ ਹੋਣਾ 3 ਦਿਨ ਇੱਥੇ ਟ੍ਰੇਡ ਯੂਨੀਅਨਾਂ ਵੀ ਆਈਆਂ ਨੇ, ਮਜ਼ਦੂਰ ਵੀ ਆਏ ਨੇ, ਕਿਸਾਨ ਵੀ ਆਏ ਨੇ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਕਿਸਾਨ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਮਾਜਿਕ ਸੰਗਠਨ ਵੀ ਆਏ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਉੱਥੇ। ਸੋ ਇਹ ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਚ ਕਹਿ ਦਾਂਗੇ ਕਿ 26-27 ਕੁਛ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਸੀ ਇਹਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵਧਾ ਦਈਏ, ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਲਾਂਭਾ ਦਿੱਤਾ, ਧਮਕੀ ਦਿੱਤੀ,
उन्होंने अज सू 10 बजे दिया भी आओ तो गल करते हैं। हालांकि साड़ी कोई नीति नहीं सी या कोई साड़ी पहुँच नहीं सी भी उन्होंने गल करिए। असी उन्होंने कहा भी जे तो सू मीटिंग दूगा सीएम अनाउंस करूगा अज डेट तो असं आवेंगे। सो 19 तरीक की उन्होंने मीटिंग की डेट देती। उन्होंने सामने असी मंग पत्र एक रखांगे 4 तरीक तक, उदे ते बहस होगी, चर्चा होगी उन्होंने सैकटरियां नाल, उन्होंने मंत्रियों नाल, ते 19 तरीक नूं भगवंत मान जी उत्ते अनाउंसमेंट करेंगे। डॉक्टर साहब जिथे तक गल तुसीं कीती है सारी लंबी चौड़ी तुसीं अपनी रूपरेखा दसी है जिहड़ी हज तक होई है, पर इस तों एक गल जिहड़ी सब तों वड्डी आउंदी है कि 6 महीने पहले कॉल दे दित्ती गई सीगी संयुक्त किसान मोर्चा वल्लों इहदे बारे दे विच कि इह 2-3 दिन दा इस तरीके दे नाल धरना जिहड़ा सी लावांगे, पर बावजूद उस दे जे इन्नियां सिंसियर हुंदियां सरकारां ते केंद्र सरकार सिंसियर हुंदी तां फिर अज दा धरना 3 दिन दा लाणा क्यों पैंदा? तुहानूं तुहानूं लगदा नहीं सी कितें ना कितें इंप्लीमेंटेशन हो जांदी जिहड़े बकाया तुहाडे मंगा रहि गईआं सीगीआं? नहीं, मैनूं लगदा इशू इन्ने सिंपल नहीं हैगे, वड्डे इशू ने। जी जी, वड्डे इशू ने, मतलब कि बहुत सारे उहनां नूं कारपोरेटां नूं, बहुत सारे वड्डे जिहड़े बिजनेसमैन ने उहनां नूं नाराज करना पैंदा इहनां मसलिआं दे वास्ते। जिवें मान लो MSP की गल है, MSP सारियां फसलां दी लागू करना कोई सौखी गल नहीं हैगी, जिवें करजे ते लीक मारन दी गल है सारिआं दे ते, इह छोटी गल नहीं हैगी। इसलिए इहनूं लगातार प्रचार करना, इहदे अंदोलन करना, ये मैनूं लगता भी ये कोई स्टेज वाइज चीज़ नहीं है, कंटीन्यूअस प्रोसैस है ये, लगातार प्रोसैस मीटिंगा करके अंदोलन करना, फिर इकट्ठे होना, डिस्कस करना, फिर अंदोलन की लगातारता रखनी पैनी है सानू। इसलिए मैं गल कह रहा कि 2024 तो पहला पहला सारिया सरकारां ते पार्टियां दा वो हाल हुंदा जिहा जिहा गर्म लोहे का हुंदा। सो उस वेले साडे मोर्चे नूं उन्होंने उत्ते एक तरह की सट मार के उन्होंने मनाउणा चाहीदा ते उन्होंने कहना चाहीदा भी देश का वड्डा जिहड़ा पैदावार करने वाले सैक्शन ने वो किसान ने, जिहड़े भोजन दिंदे ने लोकां नूं, सब्जियां दिंदे ने, फ्रूट दिंदे ने, दुध दिंदे ने, लस्सी दिंदे ने, उन्होंने मुद्दे की ने, मजदूरां दे जिहड़े हर पैदावार करदे ने उन्हां दा की मसले ने, उन्हां नूं किवें कुचलिया जा रहा है, किवें वितकरा भरी जिंदगी जीउंदे ने। सो उन्हां वल ध्यान दिवाउणा कोई सौखी गल नहीं है। जिहड़ा वड्डा है अपने वर्गे जिहड़े पढ़े लिखे लोग ने, वाइट कॉलर लोग ने, जिन्हां नूं हर महीने 50-60 हज़ार, 1-1.5 लाख, 2 लाख तनखा मिलती है, उन्हां नूं कोई पता नहीं है वो लोग जीउंदे किवें ने। सो उन्हां दी आवाज़ उठा के उन्हां दे मसलिआं नूं उठाउणा, फिर सरकार नूं मजबूर करना, सरकार नूं उस पक्खी बनाउणा, ये छोटा मोटा काम नहीं है, इहदे लई वड्डी लड़ाई दी लोड़ है, वो लड़ रहे हैं। पर जिहड़े मुख्यमंत्री साहब ने उन्होंने तो पिछले दिनों च कहा सीगा जी तुसीं धरने उजारे ना लाओ, फार्मर्स नूं कहा जांदा क्योंकि गन्ने की जिहड़ी मंग मंग रहे सीगे कि वधा के पैसा दिता जावे। नहीं, मुख्यमंत्री साहब देखो इस मसले च बहुत इमैच्योर ने, बच्चे ने, वह समाजां जे उन्होंने पढ़िया हो, समाजां दे अंदर तब्दीलियां आउण दे विच कई वरे लगते हैं। लोगों ने छोटे छोटे अंदोलन तो लैके पिछले जी लंका दे विच लोग कट्ठे हुए, राष्ट्रपति अपना राष्ट्रपति भवन छड के भज गया सीगा। इस तरह बहुत सारे देशों के अंदर जो लोग उठते ने बगावत होंदिया ने, राज करने वाले छड के दूजे देशों चले जाते हैं। सो इस करके जे हिंदुस्तान के मजदूर ते किसान कट्ठे हो के एक दिशा च अंदोलन लैके जाते हैं तो वो ये जो ट्वीट करके उन्होंने कहा भगवंत मान जी ने, उन्होंने अज भी असी नोट कराया भी बहुत गैर जिम्मेवार तो गैर किसान मजदूर उन्होंने विरोधी ट्वीट सीगा, वो नहीं देना चाहिए। 19 नूं मीटिंग होगी, उन्होंने सामने भी रखांगे ये भी, ये कोई तरीका नहीं। हालांकि इहदा जवाब असी देता इत्थे भी लोग साढ़े तो दूर जा रहे हैं कि लोग साढ़े नाल ने, और मैं गल दावे नाल कहना भी अगर अजे भी साढ़े पंजाब दे अंदर कणक दी बिजाई दा जोर, बाबे नानक दा गुरपुरब ना हुंदा वापस कर लेंगे। लगातार लोगों का सहयोग इन्हें उन्होंने थुक के चट्टन लिए मजबूर किया। हालांकि दिन कल ही सी गुरु नानक देव जी का गुरपुरब, इस तरह आपां नूं नहीं लगेगा भी खेती मंत्री जां भगवंत मान जी मन जाणगे, लेकिन जिवें जिवें अंदोलन का सेक, ताकत, विशालता, हमदर्दियां वधदियां ने,
उदो हर हाकम नू चीजा मनन वास्ते मजबूर भी होना पैंदा, माहौल इस किस्म का बन जाता। और मैं तुहाडे चैनल दे राही कहना चाहुंदा कि आने वाले समय चो माहौल बनूगा और मजदूरां किसानां दे मुद्दे जिहड़े मन्ने जाणगे। सुनिया है कि गवर्नर साहब कहिंदे जी बई असी मैं भी खेती नाल जुड़िया होया, मैनू भी काफ़ी ज़्यादा मतलब कि चिंता हैगी है, पर तुहानू लगता है कि जिस तरीके दे नाल इन्ना हठकर्म किया सीगा खास करके केंद्र ने, किसानां नू साल तो ज़्यादा उत्थे बहना पिया, उहदे बाद हुण फिर उह आ रहे ने, किसान दी स्थिति उही है, खुदकुशियां उत्थे ही हो रहियां ने, करजे ते लीक हजे वजी नहीं, चाहे औखे ने तुसीं क्या कि सब्जेक्ट औखे ने, किवें दे हालात च गलबात कीती? गवर्नर साहब तो देखो एक नुमाइंदे ने केंद्र, असली उहनां नू असीं मंग पत्र उहनां दे राही भेजिआ जी, उहनां नू रिकमेंड करन लई नहीं कहा असीं। इस करके ओहो जां केंद्र सरकार जां मैं पहलां वी कह के चुक्किआ तुहानू कि केंद्र सरकार तो मसलियां नू हल कराउण लई किसानां ते मजदूर जथेबंदियां दी जिन्नी विशाल ताकत होगी उहदे अनुपात दे अनुसार ही जित होगी। और एक माहौल बन गया होया देश दे अंदर कि किसान जथेबंदियां ताकतवर भी ने, एकजुट हो भी रही ने। वाकई एकजुट है ने जी, क्योंकि पिछे जो थोड़ा जा हो गया सी कि शायद थोड़ा बहुत कसरां सीगियां, थोड़ी बहुत कसरां आने वाले समय च पूरी हो जूगी, सारे केंद्र दे जिहड़े जथेबंदियां ने इकट्ठे होणगे, आने वाले दिनां च फिर दुबारा संघर्ष करना पएगा तुहानू लगदा है? नहीं कर रहे, संघर्ष लगातार चल रहा, करना नहीं पै रहा, कर रहे जी। जी बहुत बहुत धन्यवाद। ऐ सीगे साडे नाल डॉक्टर दर्शनपाल जिहड़े कि क्रांतिकारी किसान यूनियन दे प्रधान ने, उन्होंने साडे नाल गलबात की है, उन्होंने पूरा का पूरा बहुत तफसील दे नाल दस्सिया, बहुत ही सुलझे हुए ते एजुकेटेड प्रधान ने है, और उन्होंने साडे नाल गलबात की, उन्होंने कहा कि संघर्ष जारी रहेंगे, अंदोलन करने पैणगे, विशाल रूप दे विच भी करने पैणगे, सरकारां नूं समझ लेना चाहिए कि कोई भी बदल जदों भी आया हैगा खास करके किसी भी हिस्से दे विच, चाहे दुनिया का कोई भी हिस्सा होवे, तां उहदे विच अंदोलन जिहड़ा है वह मुख्य विशा जरूर रहा है। तो उन्होंने नाल ही उन्होंने यह भी कहा कि सानूं तरीकां दित्तियां गईआं ने, असीं इंतजार करांगे, फिर भी किसान एकमुठ ने और हर हाल दे विच इह अंदोलन अगे कीते जाणगे और होर होने चाहिए है, सारे किसान जथेबंदियां नूं इक्को झंडे थले आके अपनी ताकत नूं होर वधाना चाहिए। कैमरा परसन सरजीत दे नाल बिंदु सिंह, तुसीं देखदे रहो D5 चैनल पंजाबी। निडर हां, निरपक्ष हां, आजाद हां, सच कहां, गल करांगे सियासी हवा दी, होणगे हुकमराना नूं सीधे सवाल, सब तो पहला पहुंचावांगे तुहाडे तक सिर्फ सच्ची खबर, दसांगे कौन कर रहा है थोड़े ते सफर, विदेशां च बैठे पंजाबियां दे हक दी करांगे गल, कनेडा दी हर सियासी खबर लेके आवांगे तुहाडे वल, उभरांगे पंजाब दी आवाज बन, होणगे हर पहलू ते रोस चर्चे, खोलांगे अंदरूनी राज, बणांगे बुलंद आवाज, खेड सिक्ख्या सेहत खेती दी बात पावांगे, हर पिंड हर शहर जावांगे, मनोरंजन नाल जुड़े कलाकारां नाल करवावांगे मुलाकात, संघर्षां वाली जिंदगी ते मारांगे चाल, की ने साडे कानून फर्ज ते अधिकार, की करदी है साडी सरकार, की है तुहाडी मुश्किल दा हल, D5 चैनल पंजाबी दी कचहरी च होवेगी सिर्फ लोकां दी गल, धर्म धरोहर सेहत और संस्कृति की होगी बात, अब D5 चैनल हिंदी भी होगा सर, D5 चैनल पंजाबी, अपनी धरती अपने लोक। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਮੈਂ ਹਾਂ ਕੁਲਰਾਜ ਚੰਦਾਵਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ D5 ਚੈਨਲ ਪੰਜਾਬੀ, ਜਿਹੜਾ ਲਾਂਚ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਹੁਣ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ।